भाई ये 6 पीस हैं रेड के। ये वो पीस हैं जो रेडी टू ब्रीड है, ठीक है। 6 पीस है। एक दो तीन चार 5 6, ठीक है। एक पेड़ ये सिल्वर का मेल है, ठीक है। डायमंड की फीमेल है। एक ये पेड़ है। एक ये पेड़ है। एक पेड़ ये रेड का, ठीक है। एक ये पेड़ है। ये डायमंड का कह लें, सिल्वर का पेड़ है। एक पेड़ ये है डायमंड का है।